नमस्कार, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नी पेन, घुटने में दर्द हो जाना। आज ये एक आम समस्या बन गई है। हमारे देश की बहुत बड़ी आबादी आज घुटने दर्द की समस्या से पीड़ित है। किसी को घुटने में कट कट की आवाज आती है, किसी को उधर स्वेलिंग आ गई है, किसी को घुटने में गैप आ गया है, किसी को साइनोवियल फ्लूइड कम हो गया है, जिसे आम भाषा में हम ग्रीस के नाम से जानते हैं। घरों में कहा जाता है कि मेरे घुटनों की ग्रीस खत्म हो गई है। तो हमारे घुटनों के बीच में एक मेम्ब्रेन होती है जिसे हम साइनोवियल मेम्ब्रेन बोलते हैं। उसके अंदर एक फ्लूइड होता है जिसे हम साइनोवियल बोलते हैं, जो दो हड्डियों के बीच में होता है, यानी कि उसको तरलता प्रदान करता है। जो दो बोन है उनको घिसने में से, उनको रगड़ खाने से रोक कर रखता है। एक गद्दी के जैसा काम करता है, जैसे कुशन होता है उस प्रकार से काम करता है, जिसके कारण से हमारे घुटने में स्मूथनेस रहती है और हम घुटने को मूवमेंट कर पाते हैं। अगर हमारे साइनोवियल मेम्ब्रेन में इन्फ्लामेशन हो गई है, उधर स्वेलिंग हो गई है, तो स्वाभाविक है कि घुटने में दर्द हो सकता है। यह समस्या उन लोगों को ज्यादा रहती है जिनका वजन ज्यादा है, यानी कि जिनको ओबेसिटी की प्रॉब्लम है, जिनको गठिया है, यानी कि अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है। अर्थराइटिस मतलब घुटने में गैप आ रहा है, एक तरीके से ऐसा भी कह सकते। किसी कारण से कभी हमें चोट लग गई थी, हम गिर गए थे, पैर मुड़ गया था, कहीं जर्क लग गया था, जिसके कारण से उधर गैप आ गया और हमें घुटने में दर्द हो गया। खान पान ठीक ना होना एक बहुत बड़ा कारण है हमें घुटने की समस्या होने का। हम जो खाना खाते हैं वो ठीक नहीं है, यानी कि हम बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं, हम तला हुआ ज्यादा खाते हैं, हम मिर्च मसाला ज्यादा खाते हैं, हम फ्राइड भोजन ज्यादा खाते हैं, हम मैदा से बनी चीजों का सेवन ज्यादा करते हैं। न्यूट्रिएंट्स हम लेते नहीं है, पोषक तत्वों से हम बचते हैं क्योंकि हमें अच्छे नहीं लगते। हम कैल्शियम नहीं लेते अपनी डाइट में, हम प्रोटीन नहीं लेते, जितने भी न्यूट्रिएंट्स हमको चाहिए हम नहीं लेते क्योंकि हम खाते तो बाहर का हैं। यानी कि एक तरीके से जिसको हम बात करें वो डेड फूड हम ज्यादा खाना पसंद करते हैं। फ्रिज में रखा हुआ है कई कई दिन का, कई बार हम घरों में भी खाते हैं तो फ्रिज में रखा हुआ खाना ज्यादा खाना पसंद करते हैं। फ्रिज में जो भी खाना रख जाता है उसको हम डेड फूड बोलते हैं, यानी कि उसके अंदर कुछ भी नहीं बचा। इसलिए हमें शुद्ध खाना खाना चाहिए, फाइबर डाइट हमें लेनी चाहिए, फ्रूट्स हमें लेने चाहिए, सैलेड हमें लेने चाहिए, क्योंकि जितने भी खाने ईश्वर ने बनाए हैं नेचुरल हैं। जो भी मौसम के अनुसार फल हमें मिलते हैं, सलाद हमें मिलते हैं, सब्जियां हमें मिलती हैं, वो हमें मौसम के अनुसार लेने चाहिए। आपको उसके अलावा कुछ लेने की आवश्यकता नहीं, केवल मौसम की फल और सब्जियां खाते तो ईश्वर ने जो बनाया है कि गर्मी में ये सब्जियां फल आते हैं, सर्दियों में ये सब्जियां फल आते हैं, अगर आप उतना भी नियमित रूप से सेवन करते हैं तो वो आपकी बॉडी में किसी भी प्रकार की डेफिशिएंसी नहीं होने देने वाले। लेकिन हम उल्टा करते हैं, हम बाहर का खाना खाते हैं, हम मिर्च मसाले ज्यादा खाते हैं, हम फ्राइड भोजन ज्यादा खाते हैं, जिसके कारण से हमारी बॉडी में डेफिशिएंसी होना स्वाभाविक है। आज हम किसी का भी टेस्ट करा लेते हैं तो पता चलता है कि इसकी बॉडी में कैल्शियम की कमी है, इसकी बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी है, इसकी बॉडी में विटामिन डी की कमी है। हर व्यक्ति के शरीर में किसी ना किसी चीज की डेफिशिएंसी है। हम धूप में जाना चाहते ही नहीं, हमने धूप में जाना बिल्कुल बंद कर रखा है। सारा दिन हम घर में रहते हैं, एसी में रहते हैं, गाड़ियों में रहते हैं, जिसके कारण से ज्यादातर देखा जाता है कि अगर हम 10 लोगों का टेस्ट कराएं तो 10 में से 9 लोगों को विटामिन डी की डेफिशिएंसी निकलती ही निकलती है। उसका सबसे बड़ा कारण होता है हमारा धूप में ना आना। ईश्वर ने धूप हमें मुफ्त में दी है, बिना चार्ज के दी है, लेकिन हम फिर भी नहीं लेते, जिसके कारण से हमारी बोन्स, हमारी मसल्स वीक पड़ जाती है और हमें नी पेन की समस्या हो जाती है। हम फिजिकल एक्टिव बिल्कुल भी नहीं करते, भूल चुके हैं फिजिकल एक्टिविटी करना। फिजिकल एक्टिविटी के नाम पर हम जीरो हैं, हम कोई मूवमेंट नहीं करते, सारा दिन बैठे रहते हैं, खाते रहते हैं, सोते रहते हैं। ये हमारा डेली रूटीन है, जिसके कारण से हमारी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी बिल्कुल खत्म हो गई है। इसलिए हमें अपनी डाइट प्रॉपर लेनी चाहिए, हमको अपनी सही डाइट चुननी चाहिए। हमारी बॉडी के लिए क्या फायदेमंद है इसका चुनाव हमको कर लेना चाहिए, यानी कि हमें ये सोचकर खाना चाहिए क्या इसमें फाइबर है, क्या इसमें कैल्शियम हम ले रहे हैं, क्या इसमें हम विटामिन डी ले रहे हैं। अगर आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे
तो आपको घुटने की समस्या नहीं होने वाली, क्योंकि घुटने की समस्या होने के कुछ कारण हैं जो मैंने आपको बताए, जैसे कि वजन बढ़ना। अगर आपका वजन ज्यादा है, आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं करें, खाने में कंट्रोल करें, अच्छी डाइट लें, अपने वजन को मेंटेन रखें, अपने खाने को सही करें, अपनी डाइट को प्रॉपर लें, अपनी डाइट में आप प्रोटीन लें, अपनी डाइट में कैल्शियम लें, वॉक करें, तो निश्चित ही आपकी घुटने दर्द की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। थोड़ी देर सुबह जब आप सुबह सोकर उठे तो थोड़ी देर आपको कुछ कदम, 8 से 10 कदम उल्टे पैर चलना है। उल्टे पैर मतलब जैसे हम आगे की ओर और पंजे के बल चलें, पंजे के बल चलना है। जैसे हम आगे चलते हैं ऐसे आगे नहीं चलना, हमें पंजे के बल एड़ी उठी रहे और हमें कम से कम 10 से 15 कदम पीछे की ओर चलना है। और जब हम करवट लेकर लेटे हैं तो कोशिश करें कि हम पैरों के बीच में तकिया लगा लें, जिससे कि दोनों घुटने आपस में एक दूसरे से टच ना हो, नहीं तो कई बार दर्द होता है। तो अगर आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे तो निश्चित ही आपके घुटने दर्द की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। एक छोटा सा ट्रीटमेंट मैं आपको सिखाने वाला हूं, साथ में आप ये ट्रीटमेंट करेंगे तो आपकी घुटने दर्द की समस्या कितनी भी पुरानी क्यों नहीं हो गई है, चाहे डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन ही क्यों ना बता दिया हो। क्योंकि जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, कहा जाता है कि आपके घुटने का फ्लूइड कम हो गया है, आपके घुटने में गैप आ गया है, आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा। लेकिन पेशेंट ऑपरेशन के नाम से डर जाता है, क्योंकि वो जानता है कि ये पेनफुल होने वाला है और उसको इतना खर्चा बताया जाता है कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। उसको 3 लाख 3.5 लाख रुपए का खर्चा बता दिया जाता है और उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि घुटने का ऑपरेशन करा ली तो आप जिंदगी भर ठीक रहने वाले हैं। कई बार ठीक हो भी जाते हैं और कई बार कुछ लोग वैसे के वैसे ही रहते हैं। तो पेशेंट ऑपरेशन नहीं कराना चाहता, तो आज मैं आपको एक छोटा सा ट्रीटमेंट सिखाऊंगा। आप ये ट्रीटमेंट रेगुलर करेंगे तो आप ऑपरेशन से भी बच सकते हैं और ऑपरेशन पर जो बहुत मोटी रकम आपकी खर्च होने वाली है आप उससे भी बच सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे करें हम घुटने के लिए ट्रीटमेंट। आइए, घुटने में दर्द होना, घुटने में सूजन आना, घुटने में गैप आ जाना, घुटने में फ्लूइड का कम हो जाना, डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन बोल दिया है, आपको बहुत दर्द होता है, चाहे आपकी बीमारी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो गई हो, चाहे डॉक्टर ने ऑपरेशन क्यों ना बोल दिया हो, आपको दवाई खाने के बाद भी आराम नहीं मिलना, तो ये छोटा सा ट्रीटमेंट आप करें और घुटने की बड़ी से बड़ी समस्या इस छोटे से ट्रीटमेंट से ठीक करें। करने का तरीका जानते हैं। अपने दोनों हाथों से इस प्रकार से हमें घुटने की जो साइड्स हैं उसमें रबिंग करनी है, ऐसे ऊपर से रबिंग करनी है। फिर अपने अंगूठे उंगली को इस प्रकार से रखना है और इसको क्लॉकवाइज करना है चारों तरफ से अच्छे से इस प्रकार से करना। फिर अंगूठा यहाँ, ये अंगूठा यहाँ, इस प्रकार से जो नी की कैप है इसको फ्री करना है चारों तरफ से अच्छे से, इसको फ्री कर देना है, रिलैक्स कराना। उसके बाद अपनी हथेली से यहाँ की जो मसल्स हैं उसको ऊपर की ओर चढ़ाना, इस प्रकार से करना। फिर पैर को तकियों के ऊपर रखना है, मोड़ो इस प्रकार से। ये पैर हमें यहाँ रखना है, लेकिन इस पर प्रेशर नहीं देना, केवल सपोर्ट के लिए। और दूसरे पैर से नीचे से ऊपर इस प्रकार से 3 से 4 बार हमें चलना है, 5-5 पॉइंट बनाने हैं। फिर ये पैर यहाँ रखना, उसके बाद ऊपर से नीचे एंकल के पास तक हमें चलना, 5-5 पॉइंट 3 से 4 बार। उसके बाद दोनों पैरों से इस प्रकार से 5-5 पॉइंट बनाकर चलते जाना। प्रेशर इतना हो जितना पेशेंट सह सके, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, नहीं तो दर्द हो जाता है। इस प्रकार से हमें ये ट्रीटमेंट करना है। बहुत इफेक्टिव ये ट्रीटमेंट, घुटने की पुरानी से पुरानी समस्या इस ट्रीटमेंट से ठीक हो जाने वाली। आप खुद ट्राई करके इसके जरूर देखें। दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना क्या ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से हमें घुटने में पेन होता है, घुटने में गैप आ जाता है और जिसके कारण से हमें घुटने ऑपरेशन कराने की नौबत भी आ जाती है। सबसे पहले अपनी डाइट को ठीक करना है, कारण को ठीक करना है। फिजिकल एक्टिविटी आपको जरूर करनी चाहिए, आपको एक मूवमेंट में जरूर रहना चाहिए। अपने वजन को मेंटेन करें,
तो और साथ में जो मैंने ट्रीटमेंट आपको सिखाया, ये ट्रीटमेंट आप रेगुलर बेसिस पे करें। फिर भी कोई दिक्कत रहती है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे क्लिनिक पर विजिट कर सकते हैं। इस बीमारी के लिए आपको कुछ दिन ट्रीटमेंट रेगुलर लेना पड़ सकता है, और आपके घुटने दर्द की समस्या, आपके घुटने में सूजन की समस्या, घुटने में गैप आने की समस्या, साइनोवियल फ्लूइड कम हो जाने की समस्या, ये सभी हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और बेल आइकन बटन तो जरूर दबा लें, जिससे कि जो भी वीडियो फ्यूचर में हम बनाए उसका नोटिफिकेशन टाइम आपको मिलता रहे। थैंक यू।